की यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। जनाना अस्पताल में बीती रात एक महिला ने 29 मिनट के अंतराल में 4 बच्चों को जन्म दिया, जिसमें 2 बच्चियां और 2 बच्चे हैं। के जनाना अस्पताल में बीती रात एक महिला ने 29 मिनट के अंतराल में 4 बच्चों को जन्म दिया। जन्मे बच्चों में 2 बच्चियां और 2 बच्चे हैं। जन्म के बाद से ही चारों बच्चों को नर्सरी एनआईसीयू में वार्ड में रखा गया है, जबकि महिला को सामान्य वार्ड में रखा गया। महिला के पति असलम खान निवासी अटुंडी ने बताया कि उनकी पत्नी फरीदा बानो को 8 माह से गर्भवती है, जिसका इलाज हटुंडी के डॉक्टरों द्वारा चल रहा है। खान ने यह भी बताया कि डॉक्टर द्वारा पहली बार सोनोग्राफी करवाई गई, जिसमें यह पता लगा कि फरीदा। थाना पुलिस ने धोखाधड़ी के मामले में पार्षद पति को किया गिरफ्तार, पार्षद मौके से फरार। 20 की पार्षद हितेश्वरी देवी के पति अमित टांग को रामगंज थाना पुलिस ने सोमवार को जमीन और मकान बेचने के नाम पर धोखाधड़ी के मामले में गिरफ्तार कर लिया। पार्षद हितेश्वरी मौके से फरार हो गई। पुलिस पार्षद की तलाश कर रही है। जानकारी के अनुसार पार्षद और उसके पति के खिलाफ धोखाधड़ी से एक मकान का बेजान 2 जगहों पर लाखों रुपए हड़पने के आरोप में मुकदमा दर्ज है। प्रशिक्षु आईपीएस सुजीत शंकर ने जांच के बाद आरोपियों के घर दबिश देकर गिरफ्तारी की कार्रवाई की। जी सर, क्या मामला है? ये मामला था जो 2 इसमें विक्टिम है, उदित भंडारी और राजीव गोयल। तो इस दोनों के साथ मतलब मल्टीपल इकरारनामा करके अमित टांग और उसकी वाइफ जो पार्षद है हितेश्वरी टांग ने मल्टीपल एग्रीमेंट और इकरारनामा किया और इन दोनों को फाइनेंशियल लॉस हुआ। तो इसमें 2 जगह मुकदमा दर्ज था। पहले सिविल लाइंस में उदित भंडारी ने कराया था, फिर रामगंज थाने में राजीव गोयल ने कराया था इसके खिलाफ। तो उसी के दौरान अनुसंधान में 120B और 420 में अमित टांग को गिरफ्तार किया गया और हितेश्वरी टांग को हम ढूंढ रहे हैं। मंगलवार देर रात एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। न्यू गर्ल्स कॉलेज के दीवार से इओन गाड़ी टकराकर क्षतिग्रस्त हो गई। न्यू गर्ल्स कॉलेज की दीवार का हिस्सा भी भरभराकर गिर गया। गनीमत रही कि कोई जानमाल का नुकसान नहीं हुआ। मंगलवार देर रात एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। मेयो गर्ल्स कॉलेज के दीवार से इओन गाड़ी टकराकर क्षतिग्रस्त हो गई। हादसे में मेयो कॉलेज की दीवार का हिस्सा भी भरभराकर गिर गया। जानकारों के मुताबिक मंगलवार देर रात 1 बजे मित्तल अस्पताल के लैब टेक्नीशियन मनजीत सिंह अस्पताल से अपने निवास स्थान की ओर जा रहे थे। इसी बीच उनका वाहन अनियंत्रित होकर कॉलेज की दीवार से टकरा गया। गनीमत रही कि हादसा रात के वक्त हुआ, जिसके कारण बड़ा हादसा होने से टल गया। मामला रात को तो 1:30 बजे कौन देखने आएगा जब गाड़ी कंडीशन के हिसाब से। तो ये है कि बच्चे ने अपनी जान बचाई है। अब गाड़ी कौन से ट्रक ने मारी, ट्रोले ने मारी, किसने मारी, ये तो सीसीटीवी कैमरा ही बता सकता है। अपनी बच्चे की तरफ से उसने जो लेफ्ट हैंड है वो डैमेज हो चुका है, उसने अपने बचाव के हिसाब से अपनी दीवार में लगा दी। अब ये तो अब आप जानकारी करेंगे सीसीटीवी कैमरे के हिसाब से कि किसकी गलती है, कौन आके ठोक गया, कौन क्या कर गया। गाड़ी आपको बच्चे का क्या नाम है? बच्चे का मनजीत सिंह नाम है। मैं ये आ रहे थे मित्तल हॉस्पिटल से आ रहे थे और बाईसाइकिल में पेट्रोल पंप नहीं मिलने की वजह से रात को 9 नंबर पे जा रहा था पेट्रोल भराने के लिए। अब आगे सामने क्या आया क्या नहीं आया, उसने अपनी जान बचाई है। तो ड्राइवर साइड को दीवार के अंदर डाल दी और बैक साइड से वो कौन ठोक गया, कौन सी गाड़ी थी, ये तो आप नोटिस करें कि भाई सीसीटीवी में क्या आ रहा है कि कौन सी ट्रोला था या ट्रैक्टर था या बस थी, क्या था, ये आप जानकारी है। एक्सीडेंट के दौरान बच्चे के चोट बच्चे के एडमिट है मित्तल में, एडमिट है आईसीयू में भी, आईसीयू में है अभी। मित्तल में क्या काम करते हैं? मित्तल में लैब कितने साल का है? 4 साल अभी इसको 4 साल हो गए। 4 साल। कहाँ पे है? पाल बिचला विनय नगर। आपका पूरा परिचय? हाँ जी, मैं उनके ताऊ हूँ, दोनों ताऊ हैं। छोटे भाई का बच्चा। मेयो लिंक रोड पुराने मंदिर के पास कछुआ गति की चाल से चल रहे सड़क निर्माण के कार्य से क्षेत्रवासियों और राहगीरों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। दिन भर जाम की स्थिति रहती है, आए दिन हादसे भी होते हैं। न्यू लिंक रोड पुराने मंदिर के पास कछुआ गति की चाल से चल रहे सड़क निर्माण कार्य से क्षेत्रवासियों और राहगीरों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। प्रशासन द्वारा एक तरफा सड़क को बनाकर काम को अधूरा छोड़ दिया गया, जिससे दिन पर जाम की स्थिति बनी रहती है और आए दिन हादसे भी होते रहते हैं।
नहीं किया जा रहा है। मुख्य मार्ग होने के चलते एक तरफा बनी सड़क के कारण आए दिन हादसे हो रहे हैं। पुराने मंदिर के पास से बोल रहा हूँ और यहाँ पे रोड का काम है। रोड का काम आधा छोड़ दिया ठेकेदार ने, उन कोई सुनवाई नहीं है। जिला प्रशासन को कल भी हमने मीडिया बुलाई थी, कल भी वहाँ कोई सुनवाई नहीं है। यहाँ पे रोज एक्सीडेंट हो रहे हैं। अभी मॉर्निंग में एक एक्सीडेंट हुआ है, मारा पीटी हो गई है। परसों 2 एम्बुलेंस फंस गई थी, कल रात को एक एम्बुलेंस फंस गई है। भारी भारी निकल रहे हैं। ना पे यहाँ कोई साइड बोर्ड लगा हुआ है, ना 9 नंबर पे साइड बोर्ड लगा हुआ है, ना राजगंज पे कोई साइड बोर्ड लगा हुआ है कि ट्रैफिक को डाइवर्ट करें। यहाँ पे रोज एक्सीडेंट हो रहे हैं। और हाड़ा मैडम और इंदिरा जी का स्तर यही है। आज भाजपा की रैली निकली है, वो भी सुबह यहाँ फंसी है। मतलब यहाँ पर कोई सुनने वाला नहीं है और मतलब बहुत परेशानी हो रही है। रोड को इतना ऊंचा बना दिया है कि यहाँ पे पानी भरता है, घरों के अंदर पानी आ रहा है, दुकानों में पानी आ रहा है, पर कोई सुनने वाला नहीं है। रोज एक्सीडेंट हो रहा है, रोड का पानी कहाँ जाएगा ये तो कोई पता नहीं है। बारिश का मौसम चालू होने वाला है, अगर पानी भर गया तो यहाँ पर और ज़्यादा सत्यानाश हो जाएगा। बहुत ज़्यादा परेशान, सब दुकानदार परेशान है। लोग बाग घर से बाहर निकल पा रहे हैं, बच्चों की दिक्कत हो रही है। धूल मिट्टी से गले खराब रहे हैं लोगों के। मकानों में जाके देखो धूल मिट्टी जम रही है। और मानसून नजदीक आ रहा है, क्या हाल है? अगर मानसून नजदीक आ गया, पानी अगर यहाँ भर गया तो और ज़्यादा एक्सीडेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर कोई सुनने वाला कोई कुछ भी नहीं है। आसपास में दुकानदार भी काफी परेशान बहुत ज़्यादा परेशान है, हर दुकानदार परेशान है। धूल मिट्टी परेशान है, नाकों में, मुंह में, गले में, सब में धूल मिट्टी फंसी पड़ी है। बहुत प्रॉब्लम हो रही है। आपका नाम? सागर खंडेलवाल। मंगलवार को अजमेर जिला परिषद स्थित सभागार में जन सुनवाई की गई। ग्रामवासियों की समस्याओं का जिला प्रमुख सुशील कंवर पलाड़ा द्वारा तुरंत निदान किया गया। ग्रामीणों की समस्याओं को लेकर ध्यान में रखते हुए प्रत्येक मंगलवार को जिला परिषद सभागार में जिला परिषद सुशील कंवर पलाड़ा के निर्देशन में जन सुनवाई की गई। इसी क्रम में मंगलवार को जन सुनवाई आयोजित की गई। जन सुनवाई के दौरान पहुंचे ग्रामवासियों की समस्याओं को तुरंत मौके पर ही निदान किया गया। साथ में डीसी की मीटिंग भी हुई, क्या मुद्दे थे? आज हमारे जिला परिषद में डीसी की मीटिंग की है हमने। इसमें हमने 10 तो नए टीचर को काउंसलिंग करके नई टीचर को पोस्टिंग दी है। इसके अलावा हमने 12 टीचर की स्थायीकरण किए हैं। इसके अलावा एक अनुपमा नियुक्ति है, उसको एलडीसी की पोस्टिंग दी है। इसके अलावा हमारे मंगलवार के मंगलवार जन सुनवाई होती है। इसमें हमारे 8वें विधानसभा के सभी जनता आती है। इसमें हमारे 5 विभाग के अधिकारी बैठते हैं, सीओ साहब बैठते हैं। आज हमने सभी को बीडीओज़ को भी बुलाया है, एएन को बुलाया है, अकाउंटेंट को बुलाया है। हमने जो भी हमारे ज़िले की समस्या थी, जो भी हमने हेडपम्प सेंक्शन किए, बोरिंग सेंक्शन किए, पुस्तकालय भवन सेंक्शन किए, शमशान घाट के 4 दीवारी सेंक्शन किए, उनकी हमने वापस इनके निरीक्षण किया है कि भाई काम हुआ कि नहीं हुआ। और जन सुनवाई भी करी है, क्योंकि काफ़ी लोगों की समस्या भी रहती है, पानी की समस्या, बिजली की समस्या, रोड की समस्या, अरे हर बहुत सी समस्या है। समस्या का कोई समाधान नहीं है, लेकिन जो भी हमारी लेवल की जो समस्या होती है वो समस्या का हम समाधान करते हैं, और जो हमारी लेवल की नहीं होती है हम सरकार को लिखते हैं। इसके लिए हम आम जनता की समस्या सुन के समस्या का समाधान करते हैं। धन्यवाद। पुलिस की एक तरफा कार्रवाई के विरोध में पार्षदों ने जिला पुलिस अधीक्षक को सौंपा ज्ञापन। मंगलवार देर रात वार्ड नंबर 17 में कैलाश जनरल स्टोर वड़ापी रोड पर 2 पक्षों में हुए विवाद के बाद एक पक्षीय कार्रवाई के विरोध में नगर निगम के पार्षद प्रतिनिधि मंडल के उप महापौर नीरज जैन के नेतृत्व में अजमेर पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंपकर निष्पक्ष जांच की मांग की गई। रात्रि में 2 पक्षों में झगड़ा हुआ, जिसमें एक पक्ष के लोगों को तो पुलिस द्वारा मुलजिम बना करके बंद कर दिया गया, उन पर कानूनी कार्रवाई की। लेकिन जो दूसरा पक्ष जो कि उस झगड़े का मुख्य सूत्रधार था, जिन्होंने वहाँ निवास नहीं करते, बाहर से आकर के वहाँ न्यूसेंस की, बदमाशी की, गुंडागर्दी की और उनको रोकने पर मारपीट की, हाथापाई की, उन पर पुलिस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं करना, एक पक्षीय कार्रवाई को लेकर के आज हम एसपी साहब के सामने आए और आग्रह किया कि जो दूसरा पक्ष इसमें मुलजिम बनाना चाहिए तो उनको मुलजिम नहीं बनाया, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। और क्योंकि वो समुदाय विशेष से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए उन पर कार्रवाई नहीं की जा रही है। पुलिस प्रशासन के कुछ कतिपय जो लोग हैं वो इसमें मिले हुए हैं, इसलिए इसकी निष्पक्ष जांच हो और जो दूसरा पक्ष है उनको भी के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। प्रदेश कांग्रेस सरकार की दमनकारी नीतियों और अव्यवस्थित बिजली पानी की व्यवस्था को लेकर भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पर
हल्ला बोल प्रदर्शन किया गया। कांग्रेस सरकार की दमनकारी नीतियों और अव्यवस्थित बिजली पानी की व्यवस्था को लेकर भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पर हल्ला बोल प्रदर्शन लगातार कितने टाइम में आएंगे? 5 मिनट हम आपका एंजॉय कर रहे हैं। 5 मिनट बाद उस 20 सूत्री कार्यक्रम के अंदर जाएंगे। ये आपको भी बता रहे हैं। आपकी कानून व्यवस्था आप जो उचित लगे वो अपने साथ करना। हम उस रूम में जा रहे हैं। बस पहले अब आपके लिए 5 मिनट है। ठीक है, ज्ञापन लेने नहीं जा रहे, जन आक्रोश रैली थी और उसके बाद हम लोग कलेक्टर साहब को ज्ञापन देने के लिए उनके चेंबर में गए। जब हम लोग चेंबर में गए तो कम से कम 15-20 मिनट तक कलेक्टर साहब वहां पर नहीं आए, वो किसी मीटिंग में व्यस्त थे। हम लोगों ने बार बार मैसेज भेजे, उसके बावजूद भी वो नहीं आए। फिर वो जब आते हैं तब बस जिस तरह से उनका व्यवहार था वो बिल्कुल ठीक नहीं था। यहाँ पर मैं भी सांसद हूँ, भागीरथ चौधरी जी अजमेर से सांसद हैं, हमारे भी प्रोटोकॉल है, रूल्स है, हमारे बहुत सारे कार्यकर्ता थे साथ में। उसके बावजूद भी जब हम लोग ने उनको ज्ञापन दिया, हम लोग खड़े होकर उनको ज्ञापन दे रहे थे, उनको इतनी भी अगर वो नहीं है कि वो खुद खड़े होकर हमसे ज्ञापन ले, तो ये मैं मानती हूँ कि किस तरह का व्यवहार है और ये बिल्कुल ही गलत है। या तो वो गहलोत जी को और कांग्रेस सरकार को खुश करने में इतने ज़्यादा लगे हुए हैं कि वो सोचते हैं कि हमारा अपमान किया जाए, तो ये तो मैं मानती हूँ कि बहुत ही गलत है। क्योंकि सरकारें आती हैं और सरकारें जाती हैं, अधिकारी तो यहीं रहते हैं, उनको तो कम से कम तरीके से अच्छी तरह से व्यवहार रखना चाहिए। और जिस तरह से वो पेश आए वो आज बहुत ही गलत था। हम बहुत शांति। रामगंज थाना क्षेत्र में शराब के ठेके को लेकर क्षेत्रवासियों में रोष। रामगंज थाना क्षेत्र सुभाष नगर नारीशाला के पास गढ़ी बालियान चौराहे पर शराब का ठेका खुलने से क्षेत्रवासियों में रोष। क्रोधित महिलाओं ने शराब की दुकान में घुसकर शराब की बोतलें फेंकी। क्षेत्रवासियों ने कहा ठेका नहीं खोलने देंगे। लंदन अच्छा लगे हाँ, कल ये कौन सी दुकान है और क्या हुआ उसको रोकना? ये शराब का ठेका है सर, ये नारीशाला रोड पर। यहाँ हमारे को लाइसेंस मिला हुआ है स्वीकृति का। और साहब यहाँ पे दुकान खोली आज हमने 10:30 बजे करीब। तो कुछ औरतें और कुछ जेंट्स, एक आध जेंट्स थे ज़्यादा, वो आकर विरोध करने लगे। अंदर दुकान पे घुस के सामान फेंकने लग गए, पौवे वगैरह उठा के फेंकने लगे, नहीं खोलने देंगे। जबकि साहब यहाँ पर तो न तो कोई स्कूल है, न मंदिर है, न कुछ है सर। ऐसा क्यों साहब? हम तो सब सरकारी दुकान है हमारी, तो हमारे परमिशन मिली हुई है सर। पहले नारीशाला के उधर हुई, ठीक है सर, वो वाजिब था, हमने उसको बंद कर दिया, वो जगह चेंज कर दी सर। ये गलत है ना सर। ये अब क्या चाहते हो आप? सर हम तो यही चाहते हैं कि बार बार तो सब दुकानें चेंज करेंगे नहीं, यही दुकान चलाएंगे। जी साहब, जिन्होंने ये कार्रवाई करी साहब, ये तोड़फोड़ की, एक लेडी है, आशा नाम उनका कुछ ऐसे नाम है सर, और एक जेंट्स हैं, उन्होंने शटर के ताले लगा दिए साहब। मैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करूँगा साहब। आपका नाम? आदेश नगर थाने में मुकदमा दर्ज कराऊंगा साहब इनके खिलाफ। आपका नाम? मेरा नाम मुरलीधर है सर। किसके नाम से है? ये टांग हमारे जहाँ पे है डोला राम के नाम से है ना। खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत। मिलते हैं कल नए बुलेटिन के साथ।